नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर स्वागत है एडवांस इंग्लिश सेंटेंस की न्यू सीरीज़ पे। इस सीरीज़ पे हम देखने वाले हैं रन अवे, स्टैंड फॉर, होल्ड अप, थिंक ऑफ और गो अप जैसे डिफरेंट टाइप के फ्रेजल वर्ड्स को हम किस प्रकार से इंग्लिश सेंटेंस कन्वर्सेशन में यूज़ कर सकते हैं, ये आज के सीरीज़ में हम देखने वाले हैं। अगर प्राइमरली इन सभी का हिंदी मीनिंग देखें तो रन अवे भाग जाना, स्टैंड फॉर का प्रतीक होना, होल्ड अप लूटना, थिंक ऑफ याद करना और गो अप ऊपर उठना, इस प्रकार से होता है। तो इस प्रकार के जितने भी हिंदी वर्ड्स हैं उसको हम, या सेंटेंस है शॉर्ट सेंटेंस, उसको किस प्रकार से हम इंग्लिश कन्वर्सेशन में यूज़ कर सकते हैं, ये आज की सीरीज़ में हम देखेंगे। तो चलिए आज की सीरीज़ शुरू करते हैं। आज का पहला वर्ड है रन अवे। रन अवे का प्राइम हिंदी मीनिंग होता है भाग जाना। रन अवे भाग जाना। वह डर के मारे भाग गया। ही रन अवे इन फियर। वह डर के मारे भाग गया। He ran away in fear. चोर पुलिस को देखकर भाग गया। The thief ran away after seeing the police. चोर पुलिस को देखकर भाग गया। The thief ran away after seeing the police. Seeing यानी देखना, the police यानी पुलिस को देखकर चोर भाग गया। वह जिम्मेदारी से भाग रहा है। He is running away from responsibility. वह जिम्मेदारियों से भाग रहा है। He is running away from responsibility. बच्चा घर से भाग गया था। द चाइल्ड रन अवे फ्रॉम होम। बच्चा घर से भाग गया था। द चाइल्ड रैन अवे फ्रॉम होम। डर कर मत भागो। डू नॉट रन अवे इन फियर। डर कर मत भागो, डर कर मत भागो। डू नॉट रन अवे इन फियर। कुत्ता तेज आवाज सुनकर भाग गया। द डॉग रन अवे आफ्टर हियरिंग अ लाउड नॉइज। कुत्ता तेज आवाज सुनकर भाग गया। द डॉग रन अवे आफ्टर हियरिंग अ लाउड नॉइज। परीक्षा में से मत भागो, मेहनत करो। डू नॉट रन अवे फ्रॉम एग्जाम, वर्क हार्ड। परीक्षा से मत भागो, मेहनत करो। डू नॉट रन अवे फ्रॉम एग्जाम, वर्क हार्ड। उसने मुसीबत से भागने की कोशिश की। ही ट्राई टू रन अवे फ्रॉम ट्रबल। उसने मुसीबत से भागने की कोशिश की। He tried to run away from trouble. कुछ लोग सच्चाई से भागते हैं। Some people run away from the truth. कुछ लोग सच्चाई से भागते हैं। Some people run away from the truth. यदि तुम डर जाओ तो भाग जाओगे। If you get scared, you will run away. यदि तुम डर जाओगे तो भाग जाओगे। If you get scared, you will run away. सैनिक कभी युद्ध से नहीं भागते। सोल्जर नेवर रन अवे फ्रॉम वॉर। सैनिक कभी युद्ध से नहीं भागते। सोल्जर नेवर रन अवे फ्रॉम वॉर। हम मुश्किल समय से नहीं भाग सकते। वी कैन नॉट रन अवे इन टफ टाइम्स। हम मुश्किल समय से समय में नहीं भाग सकते। वी कैन नॉट रन अवे इन टफ टाइम्स। अगला वर्ड है स्टैंड फॉर। स्टैंड फॉर का हिंदी मीनिंग क्या होता है? का प्रतीक होना। स्टैंड फॉर का प्रतीक होना। शांति का प्रतीक सफेद रंग होता है। व्हाइट कलर स्टैंड फॉर पीस। शांति का प्रतीक सफेद रंग होता है। व्हाइट कलर स्टैंड फॉर पीस। यह झंडा हमारे देश का प्रतीक है। दिस फ्लैग स्टैंड फॉर आवर कंट्री। यह झंडा हमारे देश का प्रतीक है। दिस फ्लैग स्टैंड फॉर आवर कंट्री। दिल प्रेम का प्रतीक होता है। द हार्ट स्टैंड फॉर लव। दिल प्रेम का प्रतीक होता है। द हार्ट स्टैंड्स फॉर लव। रोशनी ज्ञान का प्रतीक है। लाइट स्टैंड्स फॉर नॉलेज। रोशनी ज्ञान का प्रतीक है। लाइट स्टैंड्स फॉर नॉलेज। गांधी जी अहिंसा के प्रतीक है। गांधी जी स्टैंड्स फॉर नॉन वायलेंस। गांधी जी अहिंसा के प्रतीक है। गांधी जी स्टैंड्स फॉर नॉन वायलेंस। यह चिन्ह खतरे का प्रतीक है। दिस साइन स्टैंड फॉर डेंजर। यह चिन्ह खतरे का प्रतीक है। दिस साइन स्टैंड्स फॉर डेंजर। कमल भारत की सांस्कृतिक का प्रतीक है। द लोटस स्टैंड फॉर इंडियाज कल्चर। कमल भारत की संस्कृति का प्रतीक है।
द लोटस स्टैंड फॉर इंडियाज कल्चर। यह इमारत हमारी परंपरा का प्रतीक है। दिस बिल्डिंग स्टैंड फॉर आवर ट्रेडिशन। यह इमारत हमारी परंपरा का प्रतीक है। दिस बिल्डिंग स्टैंड्स फॉर आवर ट्रेडिशन। लाल रंग शक्ति का प्रतीक है। रेड कलर स्टैंड फॉर पावर। लाल रंग शक्ति का प्रतीक है। रेड कलर स्टैंड फॉर पावर। यह मूर्ति सम्मान का प्रतीक है। दिस स्टैच्यू स्टैंड फॉर रिस्पेक्ट। यह मूर्ति सम्मान का प्रतीक है। दिस स्टैच्यू स्टैंड फॉर रिस्पेक्ट। सैनिक साहस का प्रतीक होता है। सोल्जर स्टैंड फॉर ब्रेवरी। सैनिक साहस का प्रतीक होते हैं। सोल्जर स्टैंड फॉर ब्रेवरी। यह संगीत खुशी का प्रतीक है। दिस म्यूजिक स्टैंड फॉर हैप्पीनेस। यह संगीत खुशी का प्रतीक है। दिस म्यूजिक स्टैंड फॉर हैप्पीनेस। अगला वर्ड है होल्ड अप। होल्ड अप यानी लूटना। होल्ड अप लूटना। चोरों ने बैंक लूट लिया। द रोबर्स हेल्ड अप द बैंक। चोरों ने बैंक लूट लिया। द रोबर्स हेल्ड अप द बैंक। दो नकाबपोश लोगों ने दुकान लूट ली। टू मास्क्ड मैन हेल्ड अप द शॉप। दो नकाबपोश लोगों ने दुकान लूट ली। टू मास्क्ड मैन हेल्ड अप द शॉप। डाकू ने यात्रियों को लूट लिया। द बैंडिट हेल्ड अप द पैसेंजर्स। डाकू ने यात्रियों को लूट लिया। द बैंडिट हेल्ड अप द पैसेंजर्स। अपराधियों ने पेट्रोल पंप लूट लिया। द क्रिमिनल हेल्ड अप द पेट्रोल पंप। अपराधियों ने पेट्रोल पंप लूट लिया। द क्रिमिनल्स हेल्ड अप द पेट्रोल पंप। डाकुओं ने बस को लूट लिया। द रोबर्स हेल्ड अप द बस। डाकुओं ने बस को लूट लिया। द रोबर्स हेल्ड अप द बस। चोरों ने रात में होटल लूट लिया। द थीव्स हेल्ड अप द होटल एट नाइट। चोरों ने रात में होटल लूट लिया। द थीव्स हेल्ड अप द होटल एट नाइट। कुछ बदमाशों ने कैश वैन लूट ली। सम गून हेल्ड अप द कैश वैन। कुछ बदमाशों ने कैश वैन लूट ली। सब गून्स हेल्ड अप द कैश वैन। एक समूह ने बैंक के गार्ड को धमकाकर लूटपाट की। अ ग्रुप हेल्ड अप द बैंक गार्ड एंड लूटेड। एक समूह ने बैंक के गार्ड को धमकाकर लूटपाट की। अ ग्रुप हेल्ड अप द बैंक गार्ड एंड लूटेड। पुलिस ने लूट की कोशिश नाकाम कर दी। द पुलिस स्टॉप द हेल्ड अप अटेम्प्ट। पुलिस ने लूट की कोशिश नाकाम कर दी। द पुलिस स्टॉप द हेल्ड अप अटेम्प्ट। द पुलिस स्टॉप द होल्ड अप अटेम्प्ट। लुटेरों ने ज्वेलरी शॉप को लूट लिया। द रॉबर्स हेल्ड अप द ज्वेलरी शॉप। लुटेरों ने ज्वेलरी शॉप। पुलिस ने लूट की कोशिश नाकाम कर दी। द पुलिस स्टॉप द होल्ड अप अटेम्प्ट। पुलिस ने लूट की कोशिश नाकाम कर दी। द पुलिस स्टॉप द होल्ड अप अटेम्प्ट। लुटेरों ने ज्वेलरी शॉप को लूट लिया। द रोबर्स हेल्ड अप द ज्वेलरी शॉप। लुटेरों ने ज्वेलरी शॉप को लूट लिया। द रोबर्स हेल्ड अप द ज्वेलरी शॉप। उन्होंने एक बंदूक की नोक पर दुकान लूट ली। दे हेल्ड अप द शॉप एट गन पॉइंट। उन्होंने एक बंदूक की नोक पर दुकान लूट ली। दे हेल्ड अप द शॉप एट गन पॉइंट। नकाबपोश लोगों ने एक होटल में घुसकर लूटपाट की। मास्क मैन हेल्ड अप अ होटल एंड रोबर इट। नकाबपोश लोगों ने एक होटल में घुसकर लूटपाट की। मास्क मैन हेल्ड अप अ होटल एंड रॉब इट। अगला वर्ड है थिंक ऑफ। थिंक ऑफ यानी याद करना। थिंक ऑफ याद करना। मैं हमेशा अपने बचपन को याद करता हूँ। आई ऑलवेज थिंक ऑफ माई चाइल्डहुड। मैं हमेशा अपने बचपन को याद करता हूँ। आई ऑलवेज थिंक ऑफ माई चाइल्डहुड। क्या तुम अपने पुराने दोस्त को याद करते हो? डू यू थिंक ऑफ योर ओल्ड फ्रेंड्स? क्या तुम अपने पुराने दोस्त को याद करते हो?
डू यू थिंक ऑफ योर ओल्ड फ्रेंड्स? वह अक्सर अपनी माँ को याद करता है। ही ऑफन थिंक ऑफ हिज मदर। वह अक्सर अपनी माँ को याद करता है। ही ऑफन थिंक ऑफ हिज मदर। जब भी मैं यह गाना सुनता हूँ मैं तुम्हें याद करता हूँ। वेनेवर आई हियर दिस सॉन्ग आई थिंक ऑफ यू। जब भी मैं यह गाना सुनता हूँ मैं तुम्हें याद करता हूँ। वेनेवर आई हियर दिस सॉन्ग आई थिंक ऑफ यू। परीक्षा के समय हमें कठिन परिश्रम को याद करना चाहिए। ड्यूरिंग एग्जाम वी शुड थिंक ऑफ हार्ड वर्क। परीक्षा के समय हमें कठिन परिश्रम को याद करना चाहिए। ड्यूरिंग एग्जाम्स वी शुड थिंक ऑफ हार्ड वर्क। वह अपने स्कूल की यादों को सोचकर मुस्कुराई। सी स्माइल थिंकिंग ऑफ हर स्कूल मेमोरीज। वह अपने स्कूल की यादों को सोचकर मुस्कुराई। सी स्माइल थिंकिंग ऑफ हर स्कूल मेमोरीज। मैं अपने दादा दादी को बहुत याद करता हूँ। आई थिंक ऑफ माई ग्रैंड पेरेंट्स अ लॉट। मैं अपने दादा दादी को बहुत याद करता हूँ। आई थिंक ऑफ माई ग्रैंड पेरेंट्स अ लॉट। क्या तुम कभी अपने बचपन के दोस्त को याद करते हो? डू यू एवर थिंक ऑफ योर चाइल्डहुड फ्रेंड्स? क्या तुम कभी अपने बचपन के दोस्तों को याद करते हो? डू यू एवर थिंक ऑफ योर चाइल्डहुड फ्रेंड्स? उसने अपने पुराने घर को याद किया। ही थॉट ऑफ हिज ओल्ड हाउस। उसने अपने पुराने घर को याद किया। ही थॉट ऑफ हिज ओल्ड हाउस। जब मैं अकेला होता हूँ तो मैं अपने परिवार को याद करता हूँ। When I am alone, I think of my family. जब मैं अकेला होता हूँ तो मैं अपने परिवार को याद करता हूँ। When I am alone, I think of my family. हमें अपने अतीत की गलतियों को याद कर उसे सीखना चाहिए। We should think of our past mistake and learn from them. हमें अपने अतीत की गलतियों को याद कर उससे सीखना चाहिए। We should think of our past mistakes and learn from them. वह अपनी पुरानी नौकरियों को याद कर रही थी। She was thinking of her old job. वह अपने पुरानी नौकरियों को याद कर रही थी। She was thinking of her old job. अगला वर्ड है गो अप। गो अप यानी ऊपर उठना। गो अप ऊपर उठना। सूरज सुबह आकाश में ऊपर उठता है। द सन गो अप इन द स्काई इन द मॉर्निंग। सूरज सुबह आकाश में ऊपर उठता है। द सन गो अप इन द स्काई इन द मॉर्निंग। गर्मियों में तापमान बढ़ जाता है ना, गो अप होना, ऊपर उठना। द टेम्परेचर गो अप इन समर। गर्मियों में तापमान बढ़ जाता है। द टेम्परेचर गोज अप इन समर। जब हवा भरते हैं गुब्बारा ऊपर उड़ जाता है। When we fill air, the balloon goes up. जब हवा भरते हैं गुब्बारा ऊपर उड़ जाता है। When we fill air, the balloon goes up. पहाड़ पर जाने के लिए हमें ऊपर चढ़ना पड़ता है। To go up the mountain, we have to climb. पहाड़ पर जाने के लिए हमें ऊपर चढ़ना पड़ता है। To go up the mountain, we have to climb. कीमतें हर साल बढ़ जाती है। Price go up every year. कीमतें हर साल बढ़ जाती है। Price go up every year. जब आग लग जलती है धुआं ऊपर उठता है। When the fire burn, smoke go up. जब आग जलती है धुआं ऊपर उठता है। When the fire burns, smoke go up. जब लिफ्ट खराब होती है तो हमें सीढ़ियों से ऊपर जाना पड़ता है। When the lift is broken, we have to go up by stairs. जब लिफ्ट खराब होती है तो हमें सीढ़ियों से ऊपर जाना पड़ता है। When the lift is broken, we have to go up by stairs. गैस की कीमतें अचानक बढ़ गई है। गैस प्राइस हैव सडनली गोन अप। गैस की कीमतें अचानक बढ़ गई है। गैस प्राइजेस हैज सडनली गोन अप। जब मैं ऊंचाई पर जाता हूं तो मुझे चक्कर आने लगते हैं। When I go up to the height, I feel dizzy. जब मैं ऊंचाई पर जाता हूं तो मुझे चक्कर आने लगते हैं। डेजी यानी चक्कर आना। चक्कर आने लगते हैं। When I go up the heights, I feel dizzy. पतंग धीरे धीरे ऊपर उठ रही है। The kite is slowly going up. पतंग धीरे धीरे ऊपर उठ रही है। The kite is slowly going up. अगर तुम सफलता चाहते हो तो ऊपर उठना सीखो।
इफ़ यू वॉन्ट सक्सेस लर्न टू गो अप। अगर तुम सफलता चाहते हो तो ऊपर उठना सीखो। इफ़ यू वॉन्ट सक्सेस लर्न टू गो अप। पानी का स्तर बारिश के कारण बढ़ गया। द वाटर लेवल वेंट अप ड्यू टू रेन। पानी का स्तर बारिश के कारण बढ़ गया। द वाटर लेवल वेंट अप ड्यू टू रेन।